ये पक्की बात है, मुस्तनद अमल करके देखें, मुजर्रब है। किसी को दौरान नमाज, अल्लाह ना करे कि जमाई आए, अगर आ जाए दौरान नमाज, अगर आपको जमाई आए, फ़ौरन ये ख्याल लाएं कि अंबिया कराम को जमाई नहीं आती थी। आप नमाज में हैं, नियत बंदी हुई है और जमाई आ गई, रोकने की, अब ये रोकने का क्या अमल है? ये सोचें कि अंबिया कराम को जमाई नहीं आती थी नमाज में, वैसे उनको जमाई नहीं आती थी। जैसे ही ये सोचेगा ना, वो जितनी मर्जी तेज़ होगी एकदम आनन फानन गायब हो जाएगी। करके देखें, दौरान नमाज जमाई आए, बस सोचें अंबिया कराम को जमाई नहीं आती थी, खुद ब खुद इसका असर फ़ौरन मिलेगा, फ़ौरन मिलेगा। ये आज़मूदा और मुजर्रब नुस्खा है।